भाई मेरा तो एमएनसी में जॉब ऑफर आया है। वाह यार, तो लास्ट सेटलमेंट हो गया था। 12 लाख का पैकेज दे रहा है। तो कब ज्वाइन कर रहे हो? देखो फाइनल सेमेस्टर के बाद सोच तो रहे हैं। ये क्या किए तुम भाई? क्या किए? अभी तुमने गंगा नदी में क्या फेंका है? कुछ नहीं, मम्मी ने घर का सामान दिया था, पूजा पाठ का सामान था, कुछ प्लास्टिक का एक्स्ट्रा का, वही फेंका हूँ। अच्छा एक बात पूछे आपसे? हाँ पूछिए। बुरा नहीं ना मानिएगा? नहीं जी, नहीं बुरा मानेंगे। आप डेली नहाते हैं? हाँ हम तो डेली नहाते हैं। क्यों नहाते हुए बताइएगा जरा। क्या बोल रहे हैं आप? क्यों नहाया जाता है? अपने आप को साफ सुथरा रखने के लिए। अच्छा बात बताइए, अपने आप को आप साफ सुथरा रखने के लिए डेली नहाते हैं, लेकिन आप जिस पानी से डेली नहाते हैं उस पानी के मुख से उस नदी में ही आप कूड़ा डालकर गंदगी फैला रहे हैं। जब पानी गंदा हो जाएगा, दूषित हो जाएगा, तो आप अपने आप को भी साफ सुथरा नहीं रख पाइएगा। हाँ भाई आप तो सही बोल रहे हैं, नदी को दूषित नहीं करेंगे आज के बाद। जब भी कूड़ा फेंकना होगा डस्टबिन में ही फेंकेंगे। ठीक है भाई। सॉरी भैया, गलती हो गई। आज के बाद जब भी कूड़ा फेंकेंगे डस्टबिन में ही फेंकेंगे। कोई बात नहीं भाई, हमेशा याद रखना। चलो भाई। जैसा कि दोस्तों आपने अभी देखा, उस व्यक्ति ने एक सीख लिया। वो सीख क्या लिया कि आज के बाद वो कभी नदी को प्रदूषित नहीं करेगा। चलिए अब इसके बारे में और भी कुछ रोचक बातें करेंगे कि नदियों को कैसे प्रदूषित से बचाया जा सके या बचा सकते हैं। दोस्तों आज हम नदी के प्रदूषण के बारे में बात करेंगे, क्योंकि नदी जल का एक मुख्य स्रोत है। जाने अनजाने में मैं या आप किसी न किसी रूप से नदी को दूषित करते ही हैं। चाहे वो हम लोगों के द्वारा घर से मम्मी पापा के द्वारा दिया गया पूजा के नाम पर प्लास्टिक, मूर्तियाँ इत्यादि हो, या फिर बड़े बड़े फैक्ट्रियों से निकलने वाले दूषित जल हो, किसी न किसी रूप से हम नदी को दूषित करते ही हैं। तो हम यहाँ पे मुख्य बातें लेंगे प्लास्टिक का, क्योंकि प्लास्टिक ही एक ऐसा चीज़ है जिसे अगर 1000 साल तक भी अगर ज़मीन में उसे दाब के रखा जाए तो भी वह ना तो गलता है और ना ही वो नष्ट होता है। और इससे हमारे पर्यावरण को कितना नुकसान होता है, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि अगर प्लास्टिक किसी ज़मीन के नीचे आ जाए तो पानी का जो लेयर है वो जल स्तर भी घटने लगता है। अब जल स्तर घटने क्यों लगता है? आप घर पर देख सकते हैं, अगर किसी मिट्टी के नीचे अगर प्लास्टिक आ जाए तो पानी उसके नीचे जाएगा नहीं, और प्लास्टिक को आप हज़ारों साल तक भी छोड़ देंगे तो प्लास्टिक गलेगा भी नहीं। सेम रीज़न भी होता है हमारे नदियों में भी होता है। हम लोग जो भी घर से प्लास्टिक में कूड़ा कचरा फेंकते हैं, वो प्लास्टिक जाके नदियों के तल पर जाके जमा हो जाते हैं। ऐसे क्या होता है कि नदी का जल जो भूमिगत जल होता है वो अंदर नहीं जा पाता, जिससे दिन पर दिन आजकल देख रहे होंगे कि हमारे जल स्तर काफ़ी नीचे चला गया है। दोस्तों मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि आप कम से कम प्लास्टिक का इस्तेमाल करें, और उस प्लास्टिक को अगर आप नदी में फेंकना चाह रहे हैं तो नदी में ना फेंकें, क्योंकि हमारे सरकार की तरफ से भी हर घाट पर नदी किनारे जगह जगह कूड़ेदान की व्यवस्था की गई है। और जहाँ पर सरकार की तरफ से कूड़ेदान की व्यवस्था नहीं की गई है, आप यहाँ देख रहे होंगे अस्थायी तौर पर भी कूड़ेदान की व्यवस्था की गई है। इससे आपसे अनुरोध है कि कम से कम प्लास्टिक का इस्तेमाल करें, और प्लास्टिक सहित जो भी कूड़ा है उसे कूड़ेदान में ही डालें। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये वीडियो हर एक व्यक्ति के पास जा सके, जिससे लोग अधिक से अधिक जागरूक हो सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, और आगे भी आप इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। धन्यवाद।